हेलो सो गाइस, ये वीडियो भगाना मत, क्योंकि गाइस ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। सो गाइस ये वीडियो में आप लोग को कुछ बेसिक जानकारी देना चाहता हूँ, जो कि ये आप देख पा रहे हैं, जो कि हर घर में टीवी रहता है। और टीवी का ये है जो कि DDH में का एक पावर सप्लाई कार्ड है, जो कि आपका DDH गलती से भी ख़राब हो जाता है तो उसको कैसे ठीक कर सकते हैं। तो गाइस आप लोग से एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, यदि हमारे चैनल पर पहला बार आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और एक वीडियो को लाइक कर दीजिए। सो गाइस आप इस वीडियो में जानना चाहते हो कि आपका जो DDH है बार बार ख़राब हो रहा है, तो गाइस हमारे चैनल पर जाकर देखिए, आज ही मैंने वीडियो अपलोड की है। तो गाइस नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद,